क्या कभी तुम्हारे पेट से अजीब सी आवाज आई है और फिर तुम सोचने लगते हो कि तुम भूखे हो, लेकिन ये पूरा सच नहीं है। तो दरअसल एक्चुअली ये साउंड सिर्फ भूख की वजह से नहीं होती। हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम की मसल्स कंटिन्यूअसली कॉन्ट्रैक्ट करती रहती है, जिससे फूड, लिक्विड और गैस डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर मूव होते हैं। और जब ये मूवमेंट इंटेस्टाइन के अंदर गैस और लिक्विड को पुश करती है तो वाइब्रेशंस क्रिएट होती हैं, और इन्हीं वाइब्रेशंस की वजह से हमें ग्राउलिंग साउंड सुनाई देती है। और खाली स्टमक में ये साउंड कभी कभी और नोटिसेबल हो सकती है, क्योंकि अंदर साउंड को एब्जॉर्ब करने वाला फूड कम होता है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी तुम्हारे स्टमक से आवाज आए तो जरूरी नहीं कि तुम्हें भूख लगी हो।